तो गाइस आज अभी जस्ट बहुत ही ज़्यादा बारिश हो रही है हमारे इधर, और देखिए कितना सारा पानी बह के आ गया है। और यहाँ पे मुझे जंगली जानवर भी मिल गया एक, ये देखिए बहुत ही भयंकर बारिश हो गई है और हमारी हालत हो चुकी है ख़राब। और अभी हम 1 घंटे से यहीं पे रुके हुए हैं और बहुत ही बुरी हालत हो गई है हमारी ठंड से। इसको क्या ये पागल हो गई है। तो गाइस बहुत ही ज़्यादा बिजली भी चमक रही है, हालत इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है ना बारिश में, हम बता नहीं सकते भाई, इतना ज़्यादा पानी। ये देखिए भाई दोस्तों पानी इतना ठंडा है जैसे लग रहा है कि फ्रीज का पानी हो। हाँ बहुत ही हालत ख़राब हो गई है।